तो बच्चों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एंटी कॉलिनर्जिंग। एट्रोपिन ड्रग्स कॉज वेजोडाइलेशन बाय ब्लोइंग एमएस रिस्ट्रिक्शन। ये करना वेजोडाइलेशन करते हैं, वेसल्स को डायलेट करते हैं। डी एक्ट प्राइमली ऑन द लार्ज एयरवेज, ये लार्ज एयरवेज पर काम करते हैं, जैसे ट्रेकिया वगैरह पे। आयुर्वेदिक में अगर हम बात करें तो पुष्कर मूल है, वर्षा और बला ये कार्य करते हैं। ठीक, अगर हम लोग कफ की बात करें, ड्रग्स, द कफ इज अ प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स, इट्स पर्पस इज टू ब्रिंग द एक्सपल्शन ऑफ रेस्पिरेटरी सेक्रेशंस फॉरेन पार्टिकल्स एयर पासेज। जितना भी जीवाणु अगर कोई बाहर से हमारे शरीर में घुसा है तो उसे बाहर लाने के लिए जो प्रक्रिया होती है उसे कफ कहते हैं। कफ अगर अधिक मात्रा में हो जाए, मतलब खांसी अगर अधिक मात्रा में हो जाए तो नुकसान भी करती है। ये होती कैसे? सेंसरी, जैसे इरिटेशन ऑफ सेंसरी रिसेप्टर पर इरिटेशन हुआ, फिर क्या हुआ, कफ रिसेप्टर्स को मैसेज पहुंचा, कफ रिसेप्टर ने कहीं कहीं मसल्स कॉन्ट्रैक्ट की, जिससे ग्लोटिस बंद हो गया। ग्लोटिस बंद होने के बाद लंग के अंदर एक प्रेशर बना, लंग के अंदर प्रेशर बनने के बाद एक वो प्रेशर एकदम रिलीज हुआ। एकदम जब रिलीज हुआ तो हम लोगों को खांसी के फॉर्म में आती है, एकदम एयर बाहर निकलती है बहुत गति से। एक्सल्जन एक्सहेलेशन ऑफ एयर इरिटेंट्स और एक्सेस म्यूकस आउट ऑफ द एयरवेज, मतलब ये पूरा जो फॉरेन पार्टिकल्स और म्यूकस सब